Hey guys, वर्ल्ड्स फर्स्ट टैक्टिकल मॉनिटर इज हियर और आज हम करने जा रहे हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो हमने अभी रिसेंटली एक मॉनिटर लॉन्च किया है जिसका मॉडल नंबर है AD27QD। आइए जानते हैं इस मॉनिटर के बारे में, उसके बाद करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो आइए जल्दी से जान लेते हैं इस मॉनिटर के बारे में। ये मॉनिटर है 27 इंच का 2K QHD, 144 हर्ट्ज का आपका रिफ्रेश रेट है, 10 बिट IPS पैनल है, HDR सपोर्ट करता है। 1 ms रिस्पॉन्स टाइम के साथ आपको इसमें मिलता है 95% DCI P3। तो आपकी इससे कलर एक्यूरेसी बहुत बेटर है sRGB से। तो ये मॉनिटर FreeSync सपोर्ट करता है, G-Sync कंपैटिबल है और अगर आप देख सकते हो तो इसमें एक बैक में बहुत अच्छी LED है जो कि RGB फ्यूजन से चलती है। तो अनबॉक्सिंग करते ही हमें मिलता है ये बड़ी सी स्क्रीन 27 इंच की। इसके साथ हमें मिलता है ये स्टैंड जिस पे आप मॉनिटर, मेटल का स्टैंड है, इस पे आप लगाएंगे। और ही साथ के साथ हमें मिलती है ये CD की, CD के साथ ही ये CD, ये मल्टीलिंगुअल इंस्टॉलेशन। तो अगर आपको मॉनिटर नहीं लगाना आता या आपको स्टैंड पे नहीं लगाना आता, आप ये देख सकते हैं। वारंटी कार्ड के साथ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ मिलती है। काफ़ी मॉनिटर्स में ये चीज़ मैंने नहीं देखी है, तो ये आपके लिए एक्चुअली ये प्रोडक्ट, अगर आपको वायर मैनेजमेंट चाहिए तो आपको ये वायर मैनेजमेंट या पीछे लगा सकते हैं। इसको आगे दिखाऊंगा मैं आपको। तो यहाँ पर आपको मिलती है 3 तरह की पावर कॉर्ड। आप जहाँ से भी कंट्री से हो या कोई भी आपके घर में पोर्ट हैं तो तीनों आई गेस चल जाना चाहिए इनमें से एक। तो इसकी मेन फीचर की बात करूँ तो इसमें कोई अडाप्टर नहीं है, इसमें इनबिल्ट अडाप्टर है। तो आपको इसके साथ पावर कॉर्ड के साथ कोई बल्कि सा अडाप्टर कैरी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसमें इनबिल्ट आता है। साथ ही साथ हमें USB, HDMI और DP मिल जाती है। तो अगर आपने DP 144 हर्ट्ज करना है तो आप DP लगाइए, HDMI लगा सकते हैं आप इसमें। तो यहाँ पे आपको मिलता है 3 USB, 1 DP, 2 HDMI और यहाँ पे आपको हेडफोन और माइक्रोफोन लगाने की जगह यहाँ पे। इसलिए हेडफोन माइक्रोफोन लगाना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि आपको यहाँ पे मॉनिटर में मिलता है इनबिल्ट एक्टिव नॉइज़ कैंसिलिंग फीचर। दैट इज़ कि आपकी जो एम्बियंस नॉइज़ है, जो कि आपकी बैकग्राउंड नॉइज़ है, वो आपको किसी के सामने वाले प्लेयर पे नहीं जाएगी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है स्ट्रीमर्स को कंसिडर करते हुए, जिनको मतलब अपना बैकग्राउंड का नॉइज़ नहीं दिखाना होता या सुनाना नहीं होता। बट आगे बात करूँ तो यहाँ पे एक पावर कॉर्ड की जगह है और बेसिकली ये वायर मैनेजमेंट के लिए है। तो अगर आपको वायर मैनेजमेंट में अगर आप बहुत ही ज़्यादा देखते हो तो आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ है कि आप यहाँ से वायर निकाल सकते हो। ये बेसिकली आपकी जॉयस्टिक है जो कि आपकी OST कंट्रोल वगैरह के लिए आती है। टिल्ट के साथ ही हम इसको स्विवल कर सकते हैं। अगर आपको स्विवल करना है तो आप इसको स्विवल भी कर सकते हैं और साथ ही साथ आप इसको 90 डिग्री पे रोटेट कर सकते हैं। बहुत ही प्रीमियम स्टाइल के साथ आपको मिलती है इसमें RGB, जो इसके ऊपर बहुत ही अच्छी लग रही है। ये सारी RGB आप हमारे RGB फ्यूजन 2.0 सॉफ्टवेयर से आप इसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हो।